Welcome students, open your new Oxford Modern English class 2. Open your page number 97. The poem is Odd Animal. Words to know: squashed. Squashed का मतलब होता है कुचलना. Squashed का मतलब होता है कुचलना. ED है, squashed है तो इसका मतलब होता है कुचल दिया. True, सच या रियल. ट्रंक जो होती है वो कहते हैं जो लॉन्ग नोज़ होती है, एलिफेंट की जैसे होती है. स्टार्ट करते हैं. बिलीव मी कि मेरा यकीन करो, और मेरा यकीन करो बार बार कह रहा होता है जो राइटर है. दिस स्टोरी इज़ ट्रू, ये जो कहानी है ये बिल्कुल सच है. आई ऑन सा एन एनिमल, कि मैंने जो है एक एनिमल देखा. हुज ट्रंक वाज ब्राइट ब्लू, जिसकी जो नोज़ थी वो ब्राइट ब्लू थी. ट्रंक जैसे कि होती है एलिफेंट की, उसकी ब्राइट ब्लू थी. प्लीज़ लिसन, आई विल टेल यू. प्लीज़ गौर से सुनो, ठीक है, ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें बताता हूँ. ऑफ दिस क्रिएचर, इस मखलूक के बारे में. आई हैव सीन, जो कि मैंने देखी है. कहते हैं प्लीज़ लिसन, आई विल टेल यू ऑफ दिस क्रिएचर आई हैव सीन, कि गौर से सुनो, मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ उस क्रिएचर के बारे में जो मैंने देखी है. इट्स 4 legs वर पर्पल, उसकी जो 4 टांगे हैं वो पर्पल हैं, और उसके जो फीचर्स लाइम ग्रीन. इट्स फीचर्स लाइम ग्रीन, और उसके जो पर हैं वो लाइम ग्रीन यानी कि लीमू की तरह के सब्ज़ हैं. द 5 nails ऑन ईच टो, और उसके जो पाँव हैं उसके जो है ना 5 nails हैं ईच टो पे, एक पाँव पर उसके. वर कवर्ड इन हेयर, जो उसके नेल्स हैं वो कवर्ड हैं हेयर से, ठीक है. एंड इट्स हेड क्वाइट रेड, और उसका जो सर है वो बिल्कुल पेयर रेड है. लुक लाइक अ स्क्वैश्ड पेयर, जो बिल्कुल जो है जैसे कुचला हुआ होता है उसकी तरह का नज़र आता है.